ताज्या घडामोडी आणि नवीन बातम्या पाहण्यासाठी आमचं मी साक्षीदार हे चॅनल सबस्क्राईब करा श्री बालाजी वेलफेअर असोसिएशनतर्फे पनवेल येथील कर्नाळा स्पोर्ट्स अकॅडमी येथे श्रीराम कथेचे आयोजन दहा जानेवारी ते बारा जानेवारी दरम्यान करण्यात आले आहे यावेळी बालाजी बागेश्वर धाम पेठाधीश्वर श्री कृष्ण शास्त्री श्रीराम कथा सांगणार आहेत नऊ जानेवारी रोजी कलश यात्रा काढण्यात येणार आहे या कार्यक्रमाला उपस्थित राहण्याचे आवाहन करण्यात आले आहे मैं संजय सिन्हा श्री बालाजी वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से आप सभी को ये शुभ सूचना देना चाहता हूँ कि बागेश्वर धाम सरकार श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी नवी मुंबई पनवेल में नव वर्ष पर 10 11 12 जनवरी को करनाला स्पोर्ट्स स्टेडियम में आ रहे हैं यहाँ पर उनकी अमृतवाणी में श्री राम कथा का आयोजन हमारी संस्था श्री बालाजी वेलफेयर एसोसिएशन ने किया है जितने भक्तजन यहाँ पर आने वाले हैं उनकी सुरक्षा की दृष्टि से हम लोगों ने विशेष इंतजाम करे हैं जिसमें प्रशासन हमारे साथ है पुलिस प्रशासन ने हमें बहुत अच्छी तरीके से गाइडेंस दी है जो फॉलो करके हम लोग सारे काम कर रहे हैं इसके अलावा बहुत सारी संस्थाएं हमारे साथ जुड़ी हैं, जिनके वॉलेंटियर्स विशेषकर जो कि पूरी तरीके से समर्पित है वो सब हमारे साथ हैं। लगभग हमारे पास 700 से ज्यादा वॉलंटियर्स हैं, जिसमें मेल और फीमेल दोनों हैं। और इस, इसके अलावा भी सुरक्षा की दृष्टि से हमने एक जो प्रोफेशनल सिक्योरिटी एजेंसी है एस सिक्योरिटी एजेंसी उसके भी जितने ये रहते हैं अपने सिक्योरिटी गार्ड बाउंसर्स वो भी हायर करे हुए हैं फायर uh, फाइटर्स भी हैं फायर एक्टिक्यूशर्स का भी इंतज़ाम है मेडिकल की सुविधा के लिए हम लोगों ने एम्बुलेंस का इंतजाम किया हुआ है जिसमें कार्डियक और नॉर्मल दोनों एम्बुलेंस अवेलेबल है विद डॉक्टर्स फायर ब्रिगेड भी वहां पे अवेलेबल रहेगी और जितने भी भक्तजन वहाँ पे आ रहे हैं उनकी सुविधा को देखते हुए वहाँ पर पीने का पानी और टॉयलेट की भी विशेष व्यवस्था करी गई है जितने भी लोग कार से आने वाले हैं उनके लिए अलग स्टेडियम के बाहर पार्किंग की व्यवस्था है जिसमें लगभग दो हजार से ज्यादा कारों को आप आराम से पार्क कर सकते हैं ये राम कथा का आयोजन वर्ष में 10, 11, 12 जनवरी को किया जा रहा है इसका शुभारंभ 9 तारीख को कलश यात्रा से होगा उसके बाद 10 तारीख को धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी हमारे गुरु जी की अमृतवाणी में राम कथा होगी 11 तारीख को दिव्य दरबार लगेगा और 12 तारीख को इसका राम कथा के साथ समापन होगा जो भक्तगण इसमें सहयोग करना चाहते हैं, उनको मैं आमंत्रित करता हूं वो तन मन धन से हमारी संस्था के साथ जुड़े और इस कथा में राम राम का रामचंद्र जी का जो भी गुणगान करने वाले हैं उसका सुन करके के लाभ उठाए श्री बालाजी वेलफेयर एसोसिएशन के द्वारा होने वाली राम कथा में जो लोग भी योगदान देना चाहते हैं तन मन धन से वो हमारी संस्था को संपर्क करें हमारी संस्था का संस्था के जो मेन मेंबर्स हैं उसके नंबर भी आपको स्क्रोल पे आ जाएंगे तो आप संपर्क करके योगदान दे सकते हैं आगमन होणार आहे नऊ दहा अकरा बारा तीन दिवसाचा प्रोग्राम आहे आपले नऊ तारीखला कलश यात्रा आहे दहा तारीखला त्यांची दरबार लागणार आहे आणि अकरा तारीखला लागणार आहे आणि सगळ्यांना सगळे सर्व लोकांना मी विनंती करतो की सगळ्यांनी तिथे येऊन आपल्याला लाभ द्यावी करणार स्पोर्ट्स मध्ये त्यांची जीव दरबार लागणार आहे आणि सगळे लोकांची अशी विनंती आहे की माझी सगळे लोक येऊन तिथे ते दिन दरबारचे लाभ घ्यावे पाहिजे आणि त्याच्या शोभा या जे आहे वाढवायला पाहिजे आणि तन मन धनची जे आहे सेवा आपली ते द्यायला पाहिजे